नमस्कार दोस्तों, आज हम आपके लिए लेकर आए हैं स्वासरी प्रवाही, जो बहुत ही बेस्ट मेडिसिन मानी जाती है। सर्दी, खांसी, एलर्जी और स्किन के भी प्रॉब्लम में भी कुछ हद तक यह काम करती है। इसे बहुत ही अच्छा मेडिसिन माना जाता है सर्दी, जुकाम, खांसी के लिए। और यह हर प्रकार की सर्दी में, जैसे मौसम वाली सर्दी है, पुरानी भी सर्दी है, जिसको बार बार नाक जाम हो जाती है बिना सर्दी के, वो भी इसको ले सकते हैं। जिनको एलर्जी की प्रॉब्लम है, जैसे थोड़ा सा मौसम चेंज हुआ बस सर्दी हो गई, उनके लिए भी ये बहुत ही अच्छी औषधि है। हालांकि जिसको एलर्जी की प्रॉब्लम है वो इसके साथ गिलोय, घनबटी आती है, वो ले तो बहुत ही अच्छा काम करेगा। और इसे लगातार 3 महीने तक ले तो बहुत ही अच्छा काम करता है। आप तो जानते हैं कि एलर्जी एक दिन में ठीक होने वाली है भी नहीं, इसलिए इसे लगातार 3 महीने तक गिलोय, घनवटी के साथ लें तो बहुत ही अच्छा रिजल्ट आपको देखने को मिलेगा। आपको 1 हफ्ते में ही इसका रिजल्ट देखने को मिल जाएगा। आपको जो एलर्जी है बहुत ही कम हो जाएगी। आपको जो बार बार मौसम चेंज होता है, आप कहीं से आ रहे हैं, बारिश होने लगी, भीग गए और भीगने से आपसे सर्दी हो गया, तो इसमें भी यह बहुत ही अच्छा काम करता है। यह आपको शरीर को हमेशा गर्म रखती है। इसमें बहुत सी ऐसी चीज़ें मिली हैं जो बहुत ही अच्छी, बहुत ही, इसमें लौंग है, पिपली है, इसमें बहुत सी सारी चीज़ जो आपको गर्म रखती है। इसमें अनेक प्रकार की जो जड़ी बूटियाँ डाली गई है, काली मिर्च पाउडर है, मुलेठी है, लौंग है, तेजपात है, दालचीनी है, सब बहुत सी ऐसी चीज़ें हैं। आप इसको लीजिए। यह पतंजलि का है, यह पतंजलि में ही बनाया गया है और दूसरे किसी ब्रांड में और कंपनी में मैंने इसको देखा नहीं है। ये पतंजलि का है जो बहुत ही अच्छा है। खांसी का, इसको खांसी की टॉनिक भी कह सकते हैं, एलर्जी की भी टॉनिक कह सकते हैं। बहुत ही अच्छा काम करता है। अन्य ब्रांड से तो बहुत ही अच्छा काम करता है और सस्ता में भी आराम से मिल जाता है। अगर आप एलोपैथिक में जाते हैं तो आप कम से कम 100 रुपये की कोई भी कफ सिरप लेंगे 100 रुपये की, और उसे एलोपैथिक की दवा लेने से साइड इफ़ेक्ट भी हो सकते हैं, लेकिन इसके लेने से कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं होता। ये आपको अंदर से एकदम क्योर कर देगा, एकदम ख़त्म कर देगा। और जो एलोपैथिक दवाएं होती हैं वो तो केवल आपको उसी टाइम ठीक कर देती हैं, बस फिर बाद में, फिर जब मौसम चेंज हुआ, कुछ भी हुआ, फिर तुरंत आपको सर्दी खांसी हो जाती है। आप इसे लगातार लीजिए, 3 महीने तक देखिए, आपको सर्दी, खांसी, जुकाम एकदम परमानेंट ठीक हो जाएगा। और इसे बीच बीच में कभी कभी इसको कंटिन्यू कर दें। जब भी आपको लगे कि आपकी इम्यूनिटी थोड़ा कमज़ोर हो रही है तो इसको ले लिया करें, तो बहुत ही अच्छा काम करेगा। दोस्तों, हम आपको चलिए इसको खोल के दिखाते हैं कि इसके अंदर कैसा जो इसका टेक्सचर है या कैसे अंदर से है। अभी ये नया मैं खुद तुरंत लेकर आया, आपको चलिए दिखा देते हैं। मेरी जो पुरानी वाली थी वो ख़त्म हो गई, तो आज ही मैं इसको लेकर आया। देखिए, कुछ ही इस तरह की होती है। इसकी सुगंध भी काफ़ी अच्छी आती है, कि ऐसी नहीं आती है कि कोई सुगंध से ही दूर भाग जाए। और बच्चों के लिए भी अच्छी है। जो बच्चे इसे डायरेक्ट नहीं ले पाएँ उसको थोड़ा सा इसमें पानी मिला दीजिए और उनको दीजिए, यह बहुत ही अच्छे काम करेगी। चलिए दोस्तों, फिर मिलते हैं नए वीडियो में नया प्रोडक्ट लेकर। आप सभी स्वस्थ रहिए, हम भगवान से कामना करते हैं। और हमारे चैनल पर आप नए आए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, शेयर करिए, लाइक करिए और दोस्तों के पास भी इसे शेयर करिए और उन्हें बोलिए इस चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए। और फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के लिए। थैंक यू दोस्तों।